जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पापड़ी बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की लगता है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। तो इसका पापड़ी बन गया।